जय श्री रुद्र महाकाल। क्या आप जानते हैं, बाबा बटुक भैरव केवल 5 वर्ष की अवस्था में भी पापियों के लिए काल माने जाते हैं। मां काली के क्रोध को शांत करने वाले इस बालक से कौन शक्ति टकरा सकती है? भगवान शिव ने स्वयं बटुक रूप धारण कर मां काली का उग्र रूप शांत किया। तभी से बटुक भैरव संसार की नकारात्मक शक्तियों का नाश करने वाले देवता माने जाते हैं। सभी भय और नकारात्मक शक्तियों से रक्षा, शत्रु बाधा व अज्ञात संकटों से मुक्ति, आध्यात्मिक शक्ति और सिद्धियों की प्राप्ति। बाबा बटुक भैरव साधना विधि जानने के लिए इस वीडियो पिन कमेंट में पूरी वीडियो का लिंक है, वहां पर क्लिक करें।